ओके सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्पर्श सिन्हा और आप देख रहे हैं व्लॉगर स्पर्श यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान शिव आप सब पर अपनी कृपा हमेशा बनाए रखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को बनाने देरी करे हुए। तो दोस्तों आज की वीडियो करते हैं अलग तरीके से शुरू। पहले आपको कराते हैं गोलक गोकर्णनाथ मंदिर, भगवान शिव का मंदिर, वहाँ के दर्शन। स्पेशल वीडियो आज थोड़ा सा मैंने कोशिश किया कि आपको स्पेशली दिखा दें। शिवरात्रि का दिन है, भगवान शिव का दिन है। शिव जी के दर्शन करिए, फिर उसके बाद आगे अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आगे वीडियो में बात करते हैं। जय शिव शंभो। तो दोस्तों ये है गोला गोकर्णनाथ रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर 2 से व्यू, और इसको कैप्चर किया हिमांशु भाई ने गोला रेलवे स्टेशन से। हमारे दो रिपोर्टर्स ने कैप्चरिंग की है आज, हिमांशु भाई और अंकुर भैया ने। सो फ्रेंड्स, ये जो आप क्लिप देख रहे हैं ये है परसों की क्लिप, विच मीन्स ये शूट किया गया था परसों 19 फरवरी 2020 को हिमांशु भाई, रेल रिपोर्टर हिमांशु भाई के द्वारा। तो देख सकते हैं यात्रियों की भीड़ परसों भी काफ़ी ज़्यादा थी स्टेशन पर, मतलब, और ट्रेन भी लगभग भरी हुई ही आ रही है, सामने आपको देखने को मिल ही रहा होगा। तो कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य ये है, लखीमपुर आते आते ट्रेन का हाल, यात्रियों से पूरी भीड़ भरकर आती है ट्रेन। अब ट्रेन में और भी ज़्यादा भीड़ होने लगी है लखीमपुर जब ट्रेन अराइव करती है। तो देखिए ये है 19 फरवरी 2020 का हाल, और उसके बाद और दोस्तों ये है 20 फरवरी 2020 की वीडियो शूटिंग, जिसको किया हमारे रेल रिपोर्टर अंकुर भैया ने। तो दोनों की आप कवरेज दे सकते हैं, 19 तारीख को क्या हाल था और 20 तारीख को क्या हाल था। कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य यह है कि अब भीड़ बढ़ने लगी है ट्रेनों में, यात्रियों की संख्या बढ़ने लगी है। बारह
जय भगत नहीं ये